बड़े अच्छा रहा। क्या है ये? अच्छा मिक्स है, आलू मटर गोभी ना। ये आटा और चाहिए। मैं तो आज बहुत खाई हूँ, फिर भी पता नहीं क्यों भूख लग रहा है। यही पराठा खाएंगे, चटनी पराठा। ये हमारा पराठा और चटनी, हमारा पराठा और चटनी। ये देखो इनका। खाओगे? खाओगे?